चाइना की बारी। जापान की बारी। पाकिस्तान की बारी। अगर आप अपने प्यारे देश से सच्चा प्यार करते हैं तो इस वीडियो को दिल से लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। जो ऐसा नहीं करेगा मैं समझ जाऊंगा कि शायद उसे अपने देश से उतना प्यार नहीं है। और कमेंट में अपने देश का नाम गर्व से जरूर लिखें ताकि पूरी दुनिया को पता चले कि हम अपने वतन से कितना प्यार करते हैं।